नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर विशाल भारद्वाज है और आज हम एक नए विषय पे बात करेंगे। हमारा आज का विषय है खराटे। पोल्यूशन की वजह से या आपको कुछ लंग्स में प्रॉब्लम की वजह से वी फील के खराटे होना बहुत ज़्यादा कॉमन हो गया आजकल। किस वजह से ये खराटे हो सकते हैं, वी कैन फाइंड आउट। उसको हम जानने की कोशिश करेंगे कि किस वजह से हमें खराटे आ रहे हैं। पहला है कि आपका अगर ओवरवेट है, आपका वज़न बढ़ गया है, तो खराटे आने लाजमी हैं। तो फर्स्ट जो सबसे पहली चीज़ है, जिनको खराटे आते हैं नॉर्मली अपना वज़न को कम करिए। दूसरा है कि आपकी जो लंग्स की कुछ हमारी वॉल्यूम कैपेसिटीज़ इस तरह की चीज़ें होती हैं, उसे हमें ठीक रखना है। उसके लिए ब्रीदिंग एक्सरसाइज होती है, वो मैं आपको अभी बताऊंगा। थर्ड है, अगर किसी को किसी मेडिकल कंडीशन की वजह से हो रहा है, क्या कोई मेडिकल प्रॉब्लम हो गया है, जैसे लंग्स की कोई डिजीज़ हो गई है उस वजह से, तो प्लीज़ अपने लिए अपने डॉक्टर की सलाह पर बाईपैप और सीपैप का यूज़ करें रात को, ताकि खराटे आपको हो ना। ठीक है। देन हम बात करते हैं ब्रीदिंग एक्सरसाइज की। हम अब नॉर्मल ब्रीदिंग एक्सरसाइज करेंगे। अपने हाथ को अपने पेट पे आराम से रखिए और नाक से गहरी सांस लीजिए और मुंह से छोड़िए। ये कुछ रामदेव बाबा जैसा है, पर वैसा बिल्कुल नहीं है। ये आपकी ब्रीदिंग एक्सरसाइज के लिए है। दूसरी एक्सरसाइज है कि एक नाक पे रखिए और मुंह से छोड़िए, दूसरी नाक से नहीं छोड़ना है। तीसरा है, नाक से लीजिए और नाक से ही छोड़ और मुंह से छोड़िए। आपने एक नाक से लेके दूसरी नाक से नहीं छोड़ना है, इससे आपका बीपी इंक्रीज हो सकता है। एक है रिलैक्स ब्रीदिंग, जैसे कि आप अपने बिल्कुल हाथ पैर आराम से बैठ गए और इस तरह की आप ब्रीदिंग एक्सरसाइज कर सकते हैं। जो लोग जिनको मेडिकल कंडीशन के लिए है, जिनको मेडिकल कंडीशन के साथ साथ वो भी इसको यूज़ कर सकते हैं। और साथ में उनको एक स्पायरोमीटर या कोच 2 या एकापेला नाम के इक्विपमेंट या अपैरेटस दिए होंगे, वो आप यूज़ कर सकते हैं। इससे आपकी लंग्स की कैपेसिटी बढ़ती है। तो प्लीज़ उन चीज़ों को और अपनी एक्सरसाइजेस को अच्छे से करिए और अपना वज़न कम करिए, ताकि आपको जो खराटे की प्रॉब्लम है वो पूर्ण रूप से ख़त्म हो जाए। आपके कोई सजेशन है तो प्लीज़ अपने कमेंट बॉक्स में लिखिए, ताकि हम ऐसे ही टॉपिक पे वीडियो बना सके। जैसे ये आज का टॉपिक है, इनका सजेशन यूके से मुझे एक व्यूअर ने दिया था और उसकी वजह से हमें ये वीडियो बनाने के लिए प्रेरणा मिली। तो प्लीज़ आप अपने सजेशन देते रहिए, ताकि ऐसे ही वीडियो बनाने की प्रेरणा मिलती रहे। तब तक आप बोल्ड स्काई चैनल को देखिए। धन्यवाद।